आलोक प्रीत जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए आलोक प्रीत जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। प्यार का जिसको ख्वाब आ जाता है, आलोक प्रीत जी, प्यार का जिसको ख्वाब आ जाता है, समझो उसका वक्त खराब आ जाता है। समझो उसका वक्त खराब आ जाता है। महबूब आए या ना आए, महबूब आए या ना आए, पर तारे गिनने का हिसाब तो आ ही जाता है। आलोक प्रीत जी, पर तारे गिनने का हिसाब तो आ ही जाता है।